अस्सलाम वालेकुम। अमरूद से खाने का इलाज जान लें कि अमरूद में ऐसा क्या है जो खुश्क और बलगम वाली खांसी दोनों का बेहतरीन तोड़ है। अमरूद से खांसी का इलाज कैसे होता है, खुश्क खांसी के लिए कैसे इस्तेमाल होता है और बलगम वाली खांसी के लिए कैसे इस्तेमाल होता है। तो आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। सर्दी हो या गर्मी, खांसी किसी भी मौसम में हो जाते हैं इंतहाई तकलीफ का बायस बनते हैं, क्योंकि इससे सर में दर्द और फेफड़ों समेत सांस लेने में मसाइल हो जाते हैं, जिसकी वजह से हम कोई भी काम नहीं कर पाते और किसी महफिल में चले जाएं तो शर्मिंदगी महसूस होती है। हर कुछ देर बाद खांसी की कू बुरी लगती है। अब चूँकि अमरूद का मौसम आ गया है, इसलिए खांसी की मरज़ में इसको इस्तेमाल करना हरगिज़ न भूलिएगा। इसकी वजह यह है कि खांसी की शरबतों में अमरूद का रस बहुत मुनासिब मकदार में इस्तेमाल किया जाता है, जिसके बारे में शायद किसी को मालूम ना हो। अमरूद मुकम्मल एंटीऑक्सीडेंट्स हैं। इसमें विटामिन सी, आयरन, अल्कलाइन, कार्टिनॉइड्स, पोटाशियम और मुफीद फाइबर्स पाए जाते हैं, जो कि खाने में इसके जायके को मुनफरद बनाने के साथ साथ इस बीमारियों का हल भी मुफीद बनाते हैं। अमरूद से खांसी का इलाज कैसे होता है? अमरूद में आयरन और विटामिन सी की मौजूदगी इसको खांसी ख़त्म करने के लिए मुफीद बनाती है। खांसी चाहे खुश्क हो या बलगम वाली, दोनों तरह की खांसी में अमरूद बहुत फ़ायदेमंद होता है, लेकिन इसके इस्तेमाल का तरीक़ा अलग अलग है। खुश्क खांसी के लिए कैसे इस्तेमाल होता है? खुश्क खांसी में गला और ज़ुबान भी हर वक्त खुश्क रहती है और खांसी का फंदा लग जाता है, जिससे अचानक ही ऐसी खांसी उठते हैं जो नाकाबिल बर्दाश्त बन जाती है। इसमें अमरूद अल्कलाइन खसूसियात पाए जाने की वजह से मुफीद होता है। इस्तेमाल का तरीक़ा कुछ यूँ है। अमरूद को अच्छी तरह धोकर इसको बारीक काट लें और फिर इनको छोटे अमरूद के कटे हुए टुकड़ों पर आधा चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर छिड़क कर दिन में किसी भी वक्त खा लें, या जब ज़्यादा खांसी हो तो पानी पीने के बाद खाएं, मगर इसको खाने के आधे घंटे तक पानी न पिए। बलगम वाली खांसी के लिए कैसे इस्तेमाल किया जाता है? बलगम वाली खांसी गले, मुंह और फेफड़ों को तकलीफ़ देती है, मगर इसकी वजह से टांगों में भी दर्द हो जाता है कि बार बार वाश बेसन में बलगम फेंकने जाना पड़ता है। चूँकि अमरूद में आयरन है जो जिस्म को ताकत देगा और विटामिन सी, पोटाशियम खांसी को रोकने में मदद देगी। इसका तरीक़ा इस्तेमाल यूँ है। एक अमरूद को धोकर अच्छी तरह खुश्क कर ले और इसको तवे पर रखकर अच्छी तरह इतना पकाए कि इसका छिलका थोड़ा सा जल जाए। अब इसके पंखे काटे और इन पर काली मिर्च पाउडर, काला नमक डालकर रात के सोने से कबल खाए, मगर पानी न पिए। ये दोनों तरीक़ों खांसी को भगाने में बहुत मुफीद है, लिहाजा आप भी इनको इस्तेमाल करें और ठंडे मौसम में खांसी समेत नज़ले व ज़ुकाम से भी ख़ुद को महफूज रखिए। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।